कर लीजिए आपके अपने चहेते चैनल टिप्स गुरु को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर पाएँ नए नए वीडियोज़ का अपडेट। दोस्तों, आज मैं आपको रेफ्रिजरेटर में रखे भोजन की गंध को रोकने के बारे में एक टिप देने जा रहा हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त विपिन ठक्कर। दोस्तों, जैसा कि अक्सर देखा जाता है कि हम रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज में भोजन रखते हैं तो उसकी गंध रेफ्रिजरेटर में फैल जाती है। इसके अतिरिक्त यदि हम सेब, संतरा आदि किसी प्रकार का फल, चाहे वह अमरूद हो, संतरा हो, सेब हो, उसकी गंध रेफ्रिजरेटर में फैल जाती है। और यहाँ तक कि रेफ्रिजरेटर में रखे दूध या पानी या किसी प्रकार की बनी हुई दाल, सब्जी आदि में भी उसकी गंध फैल जाती है और दूध या पानी पीने में उसकी गंध आने लगती है, जो कि अच्छी नहीं लगती। इसके अलावा रेफ्रिजरेटर में जब हम उसको खोलते हैं तो उसकी गंध आती है, यह भी अच्छा महसूस नहीं होता। तो दोस्तों, इसके लिए आज मैं आपको एक छोटा सा टिप देने जा रहा हूँ। दोस्तों, हमें 100 या 50 ग्राम की मात्रा में बेकिंग सोडा, जिसे हम आम भाषा में खाने का सोडा कहते हैं, इसको लेना है और इसे हम चाहे हम कोई जैम की खाली शीशी ले लें या कोई अन्य प्लास्टिक की डिब्बी ले लें और इसमें हम ये 100 या 50 ग्राम के आसपास बेकिंग सोडा यानी कि खाने का सोडा भर दें और इस जैम की बोतल के ऊपर जो लोहे का ढक्कन होता है उसमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर सुराख कर दें और इसमें बेकिंग सोडा भरकर ढक्कन पुनः बंद कर दें। या अगर हमने प्लास्टिक की कोई डिब्बी ली है तो इसके ऊपरी ढक्कन में थोड़ी थोड़ी दूरी पर सुराख कर दें और बेकिंग सोडा भरकर इसका ढक्कन पुनः लगा दें। अब इस डिब्बी या जो जैम की खाली बोतल में हमने बेकिंग सोडा भरा है, इसे रेफ्रिजरेटर की ऊपरी शेल्फ में रख दें और आप देखेंगे कि इससे रेफ्रिजरेटर में बनने वाली सब्जियों या फल फ्रूट आदि की गंध नहीं बनेगी और रेफ्रिजरेटर में फ्रेशनेस बनी रहेगी। लेकिन दोस्तों, यहाँ याद रखें कि इसे हमें रेफ्रिजरेटर की ऊपरी शेल्फ में ही से रखना है, ना कि फ्रीजर में। फ्रीजर में इसे कभी ना रखें, नहीं तो यह कांच की बोतल टूट जाएगी या प्लास्टिक की बोतल में भी इसको हम रखते हैं तो वह खराब हो जाएगा, बेकिंग सोडा जो हमने उसमें रखा है। तो इसका प्रयोग रेफ्रिजरेटर की ऊपरी शेल्फ में ही करना है। तो दोस्तों, आपको रेफ्रिजरेटर में आने वाली स्मेल से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, यदि आपको यह मेरा टिप पसंद आया हो तो इस वीडियो को अवश्य ही लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।